बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोडक्शन एंड ऑपरेशन मैनेजमेंट, चैप्टर नंबर 10, पार्ट 2। लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स आर: एक्सप्लेन द मेजर टास्क ऑफ प्रोडक्शन एंड ऑपरेशन मैनेजर्स एंड आउटलाइन थ्री एक्टिविटीज इन्वॉल्व इंप्लीमेंटिंग द प्रोडक्शन प्लान। लिस्ट द स्टेप्स इन परचेजिंग प्रोसेस। डिस्कस द इंपॉर्टेंस ऑफ क्वालिटी कंट्रोल। The job of production manager. I'm to start with the job of production managers. I have already explained it to you in my previous lecture, part 1, production and operation management. And it means the job of production managers are to oversee the work of people and machinery, to convert inputs into finished goods and services. And production manager tasks are shown in this exhibit, that placing the production process, planning the production process, selecting the most appropriate layout, implementing the production plan, controlling the production process. Let's discuss with the first step, planning the production process. The planning process is the first step in designing the production process. Managers must think about products and services that will be produced and convert these ideas into the final specification. So, planning and production process, managers has to choose what goods or services to offer customers. They convert original product ideas into final specification. They design the most efficient facilities to produce these products. So, planning the production process is the first step. Selecting the most appropriate layout is the second step. Implementing the production plan, third step. And lastly, controlling the production process. So, we have discussed the first step right now, that a manager, production manager, has to do the planning for the production process. Second step is the process layout. In the process layout, the work in process moves around the plant to reach different work stations. Process layout groups machinery and equipment according to their functions. तो जिस चीज़ की जहाँ पर लोगों की ज़रूरत है, जिस इक्विपमेंट की ज़रूरत है, उसके मुताबिक उसको वहाँ पर प्लेस किया जाता है। एग्जिबिट में भी ये चीज़ें आपको शो हो रही हैं। फैसिलिटेट्स प्रोडक्शन ऑफ अ वैरायटी ऑफ नॉन स्टैंडर्ड आइटम्स इनटू रिलेटिवली स्मॉल बैचेस। प्रोडक्ट लेआउट। द प्रोडक्ट layout is also called the assembly line. Production equipment is set up along a product flow line, and the work in process moves along this line past workstations. Product layout sets up production equipment along a product flow line, and work in process moves along this line past workstations. Efficiently produces large number of similar items. Product layout की example अगर आप लोग देखो तो ये, इसका मतलब ये होता है कि असेंबली लाइन के ऊपर जो है वो एक प्रोडक्ट गुजर रही है वर्क स्टेशन से, और फर्दर उसमें चीजें जो है वो एड अप होती जा रही हैं। ये एग्जिबिट कार के बनने की जो एग्जिबिट है, ये इस चीज प्रोडक्ट लेआउट को एक्सप्लेन कर रही है। फिक्स पोजीशन लेआउट प्लेसेस द प्रोडक्ट इन वन स्पॉट एंड वर्कर्स मटेरियल्स एंड इक्विपमेंट come to it. Fixed position layouts are most common when building homes, bridges or highways. अगर आप देखेंगे किसी पुल को बना रहे हैं, किसी घर को बना रहे हैं, तो काम लोगों के सामने नहीं आएगा, बल्कि लोगों ने उस मटेरियल और उस वर्क स्टेशन के पास जाना और उसको कंप्लीट करना है। जैसे ये ब्रिज बनने की एग्जांपल आपके सामने इस एग्जिबिट के अंदर, के फिक्स पोजिशन लेआउट होती है, प्रोडक्ट एक जगह पर होती है और वर्कर्स मटेरियल इक्विपमेंट कम टू इट। बहुत ही आसान एग्जांपल है जिससे आप फिक्स पोजीशन लेआउट को समझ सकते हैं। कस्टमर ओरिएंटेड लेआउट।
Customer-oriented layout arranges facilities to enhance the interactions between customer and a service. Service organization must decide appropriate layouts for their production processes. Banks, libraries, and universities use a form of process layouts, but high interaction processes in the service industry are commonly called customer-oriented layout. इसकी सबसे आसान एग्जांपल आप खुद यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं तो आप देखते हैं कि इंट्रैक्शन को आसान करने के लिए कन्वीनियंस के लिए इस लेआउट को डिज़ाइन किया जाता है जिसे हम कस्टमर ओरिएंटेड लेआउट बोलते हैं और नॉर्मली ये कस्टमर ओरिएंटेड लेआउट सर्विस इंडस्ट्री में यूज होता है। इम्प्लीमेंटिंग The production plan is the next step. What happens in implementing the production plan? When implementing the production plan, managers must think about whether to make, buy, or lease the product or components. Managers must think about cost and availability. The selection of supplier is important to think about quality, price, and delivery. Make, buy, or lease का जो decision है, वो production प्लान की इम्प्लीमेंटेशन से पहले किया जाता है कि चूजिंग वेदर टू मैन्युफैक्चर अ नीडेड प्रोडक्ट आर कंपोनेंट इन हाउस परचेज इट फ्रॉम एन आउटसाइड सप्लायर आर लीज इट। तो ये पहले सोचा जाता है कि इसको खरीदें किसी और से इसको इन हाउस तैयार करें या लीज पर लिया जाए। फैक्टर्स इन डिसीजन इंक्लूड कॉस्ट अवेलेबिलिटी ऑफ रिलायबल आउटसाइड सप्लायर्स ड्यूरेशन ऑफ द फर्म सप्लाई नीड्स एंड द नीड फॉर कॉन्फिडेंशियलिटी कि जिन चीज़ों को मद्देनजर रख कर ये डिसीजन किया जाता है कि कॉस्ट हमें क्या पड़ेगी अवेलेबिलिटी जो है और सप्लायर्स की आउटसाइड जो सप्लायर्स हैं वो रिलायबल है कि नहीं है ड्यूरेशन जो है फॉर्म्स की सप्लाई नीड कितने टाइम में ये चाहिए और कॉन्फिडेंशियल है ये मालूमात जिसको हम कॉन्फिडेंशियल रखना चाहते हैं। ये सारी बातों को सामने रखते हुए जो प्रोडक्शन प्लान की इम्प्लीमेंटेशन है कि इसको बनाया जाए इसको खरीदा जाए इसको लीज किया जाए ये चीज़ें सामने रखते हुए कॉस्ट की अवेलेबिलिटी सप्लायर की रिलायबिलिटी कंपनी की नीड्स टाइम के हिसाब से और ये कॉन्फिडेंशियल हैं चीज़ें कि नहीं है फिर फैसला किया जाता है। सिलेक्शन ऑफ सप्लायर is based on comparison of quality, prices, dependability of delivery and services offered by comparing companies. तो ये वो factors हैं जिनको सामने रखते हुए companies एक या एक से ज्यादा supplier को select करती है raw material खरीदने। Next is inventory control. Inventory control is an important part of a production process. There can be hundreds or more than thousands of parts and supplies required to produce one product. These materials can be costly to order, warehouse, and manage. Inventory must be effectively managed. There are two important types of inventory. Perpetual inventory, in which systems continuously monitor the amounts and location of the stocks. Vendor manage inventory. Inventory control functions handed over to suppliers. तो जो भी raw material हमें चाहिए तो inventory control again बड़ा important function है इसमें production and operations management के अंदर। तो इसको दो तरह से manage किया जा सकता है perpetually या vendor manage inventory। तो आजकल information technology की डेवलपमेंट की वजह से इंटरनेट के होने की वजह से वेंडर मैनेज इन्वेंट्री जो है कंपनीज इसको यूज कर रही हैं। फिर जस्ट इन टाइम सिस्टम्स हैं ब्रॉड मैनेजमेंट फिलॉसफी दैट रीचेस बियॉन्ड द नैरो एक्टिविटी ऑफ इन्वेंट्री कंट्रोल टू इन्फ्लुएंस द एंटायर सिस्टम ऑफ प्रोडक्शन एंड ऑपरेशन मैनेजमेंट। जस्ट इन टाइम की अप्रोच जो है जैपनीज कंपनीज इसको यूज करती हैं वहाँ पर इसकी एग्जाम्पल्स आपको मिलती हैं कि जब रॉ मटीरियल की जरूरत है उसी वक्त पहुँचा कंज्यूम हुआ और फिनिश गुड्स में कन्वर्ट हो गया। Materials requirement planning. Computer-based production planning system that lets a firm ensure that it has all the parts and materials it needs to produce its output at the right time and place in the right amounts.
Controlling the production process. Production control creates a well-defined set of procedures for coordinating people, materials, and machinery to provide maximum production efficiency. So, controlling production process में planning, रूरिंग, स्केजुलिंग, डिस्पैचिंग और फॉलोअप, ये पांच चीजें जो हैं जिनको सामने रखा जाता है. प्रोडक्शन प्लानिंग डिटरमिन्स द अमाउंट ऑफ रिसोर्सेज एन ऑर्गेनाइजेशन नीड्स टू प्रोड्यूस अ सर्टेन आउटपुट. रूरिंग डिटरमिन्स द सीक्वेंस ऑफ वर्क. मैनेजर्स डेवलप टाइम टेबल दैट स्पेसिफाई हाउ लॉन्ग ईच ऑपरेशन इन द प्रोडक्शन प्रोसेस टेक्स फॉर वर्कर्स. This scheduling includes using PER, R, Gantt diagram. Dispatching is the phase of production control process where manager dictates who will do what and time allotted. Follow-up is the point where manager spot problems in the production process and determine needed changes. ये here is a Gantt chart. ये Gantt chart की example है. The production managers use a variety of tools to schedule work. उसमें से एक Gantt chart है जिसको use किया जाता है. Gantt charts track projected and actual work. Gantt charts are more effective for scheduling relatively simple projects. तो simple projects के लिए इसे आमतौर पर use किया जाता है. Then we have PERT diagram. PERT is a program evaluation and review technique. These diagrams seek to minimize the delays by coordinating all aspects of the production process. They outline a critical path to identify to managers the sequence of operation with the longest time for completion. So, ये PERT भी एक technique है जो हम जिसको use करते हैं program को evaluate और review करने के लिए ताकि हम project को timely जो है वो complete कर सकें. Importance of quality. Quality is the goal of a good production process. The lack of quality can cost a company revenue. All companies must measure and control quality. Six Sigma is a concept to reduce the number of defective products. Quality की अहमियत आजकल के दौर में नहीं बल्कि हमेशा से बहुत ज़्यादा रही है और हर कंपनी की कोशिश रहती है कि वो क्वालिटी प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस करे, डिफेक्टिव प्रोडक्ट्स को प्रोड्यूस ना करे या डिफेक्ट प्रोडक्ट का जो रेट है इसको कम से कम डेफिशिएंसीज हों प्रोडक्ट के अंदर. अ गुड अ सर्विस फ्री ऑफ डेफिशिएंसी इज कॉल्ड अ क्वालिटी प्रोडक्ट. पुअर क्वालिटी कैन अमाउंट फॉर 20% लॉस इन रेवेन्यू. तो बहुत ज़्यादा नुकसान, तो कहते हैं कम से 20% एटलीस्ट नुकसान कंपनीज को उठाना पड़ता है अगर क्वालिटी पुअर प्रोड्यूस कर रहे हैं. बेंचमार्किंग इज द प्रोसेस ऑफ एनालाइजिंग अदर फर्म्स बेस्ट प्रैक्टिसेस. तो कंपनी जो उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री के अंदर दूसरी बेहतरीन प्रैक्टिसेस कर रही होती हैं दूसरी कंपनीज, उनको सामने रखते हुए कंपनी अपनी प्रैक्टिसेस को बेहतर करने की कोशिश करती हैं. क्वालिटी कंट्रोल इज मेजरिंग गुड्स एंड सर्विसेज अगेंस्ट एस्टैब्लिश्ड क्वालिटी स्टैंडर्ड्स. तो कंपनीज क्वालिटी के स्टैंडर्ड्स को एस्टैब्लिश करती हैं, फिर जो भी मैन्युफैक्चर करती हैं उसमें मुवाजना करती हैं कि जो हमने स्टैंडर्ड सेट किए क्वालिटी उसके मुताबिक है या नहीं है. ISO standards. ISO is a set of global quality standards. Many organizations have received significant benefits from ISO 9000. Many note that ISO 9000 increases the competitiveness of a firm. International Organizational for Standardization, इसकी abbreviation है ISO. जिसका the mission is to promote the development of standardized products to facilitate trade and cooperation across national borders. तो पूरी दुनिया के अंदर ये ISO जो standards हैं इसका मकसद ये है कि ताकि कंपनी standardized product को produce कर सके, quality को हम improve कर सकें पूरी दुनिया में. Over 146 nations जो हैं
उसके अंदर ISO के रिप्रेजेंटेटिव मौजूद हैं और कंपनीज मौजूद हैं जो ISO स्टैंडर्डाइजेशन, जो ISO सर्टिफिकेशन करके देती हैं कंपनीज को। नियरली हाफ अ मिलियन ISO 9000 सर्टिफिकेट्स हैव बीन अवार्डेड टू कंपनीज अराउंड द वर्ल्ड। तो हमें नज़र आता है कि इतने हाफ अ मिलियन सर्टिफिकेट जो है ये ऑर्गेनाइजेशन पूरी दुनिया में मुख्तलिफ कंपनीज को प्रोवाइड कर चुकी हैं, जो इस बात की एश्योरिटी जो इस बात को एश्योर करती हैं कि जनाब इस कंपनी के प्रोडक्ट जो हैं वो क्वालिटी के स्टैंडर्ड्स को मीट कर रहे हैं और वो क्वालिटी प्रोडक्ट्स प्रोड्यूस की जा रहे हैं। ISO 14000 सीरीज आल्सो सेट स्टैंडर्ड्स फॉर ऑपरेशंस दैट मिनिमाइज हार्म टू एनवायरनमेंट। इसी तरह से ISO 14000 की सीरीज है जो एनवायरनमेंट को सामने रखते हुए ताकि हम कम से कम एनवायरनमेंट को ऑर्गेनाइजेशन या जो इंडस्ट्रीज हैं वो कम से कम हैजर्ड प्रोड्यूस कर सके एनवायरनमेंट के लिए, इस चीज़ को सामने रखती हैं कि एनवायरनमेंट को कोई नुकसान ना पहुंचे और वो स्टैंडर्ड सेट करती हैं कंपनीज के लिए और कंपनीज उन स्टैंडर्ड के ऊपर काम करती हैं ताकि एनवायरनमेंट हमारा सेफ रहे। थैंक यू, दैट्स ऑल फॉर प्रोडक्शन एंड ऑपरेशन मैनेजमेंट। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।